दूसरी दुनिया के योद्धाओं, आप हमारी आखिरी उम्मीद है। क्या ये वही है जो मैं सोच रहा हूँ? हम दूसरी दुनिया में पहुँच गए। हैं? एक और योद्धा? मुखोदा सुयोशी, उम्र 27 साल। आपकी खास स्किल है ऑनलाइन चीजें खरीदना। क्या मतलब? यहाँ ऑनलाइन चीजें ऑर्डर कर सकते हैं। स्किल का कोई काम भी है? इसमें स्किल वाली तो कोई बात नहीं है। लगता है आपके पास बस यही एक स्किल है।